प्रमुख देशों के राष्ट्रीय पक्षी। 1. ऑस्ट्रेलिया, एमू। 2. अर्जेंटीना, रूफस होनेनरो। 3. स्वीडन, कॉमन ब्लैकबर्ड। 4. मिस्र, गोल्डन ईगल, स्टूपी ईरान। 5. भारत, भारतीय मोर। 6. जापान, हरा तीतर। 7. दक्षिण अफ्रीकी, ब्लू क्रेन। 8. म्यांमार ग्रे मोर, तीतर। 9. न्यूजीलैंड, उत्तरी ब्राउन कीवी। 10. संयुक्त राज्य अमेरिका, बाल्ड ईगल। 11. पाकिस्तान, चकोर पर्दविज, पेरेग्रीन फाल्कन। 12. जॉर्डन, पेल रोजफिंज। 13. सिंगापुर, क्रिम्सन सनबर्ड। 14. दक्षिण सूडान, अफ्रीकन फिश ईगल। 15. स्पेन, स्पेनिश इंपीरियल ईगल। 16. श्रीलंका, सीलोन जांगफोल। 17. सूडान, सचिव पक्षी। 18. मंगोलिया, साकार फाल्कन। 19. इराक, चकोर तीतर। 20. नेपाल, हिमालयन मोनाल। 21. यूनाइटेड किंगडम, यूरोपीय रॉबिन।